हाँ भावना हेलो। जी, बताएं बताएं हाँ भाव। जी, हाँ नमस्कार नमस्कार जी, डॉक्टर साहब। नमस्कार भावना जी, बताएं। हाँ जी, मेरी मम्मी है जी, उनको ना डॉक्टर साहब खांसी बहुत रहती है और कफ निकलता है। हाँ तो 2-3 सालों कफ से कफ जम कफ गया ना बहुत खांसी। ज़्यादा। तो एक वैसे तो लहसुन को ना भून कर वो खिला दो इनको। और हर अच्छा तीन जी। चार घंटे बाद एक डोडी खा लेंगे तो इससे क्या है, इनकी खांसी तो उसी दिन कम हो जाएगी, बहुत ही कम हो जाएगी। दूसरा काम अच्छा क्या जी। करना है, अदरक के पानी की भाप ले, छाती पे सिकाई करें, क्योंकि कफ जम गया वो मेल्ट करना है, तो अदरक के पानी की 2 या 3 बार भाप ले ले। बल्कि ना 2-3 बार अदरक के भाप पानी लेकर की। एक वो लहसुन खा लेंगे ना तो कमाल देखना, एकदम अच्छा जी। धीरे धीरे बहुत अच्छा आराम पड़ जाएगा। तो ये कर ले। ठीक है जी। जिनको अभी खांसी भयंकर रहती है तो लहसुन को हाँ उस जी। पर तवे तक उसे पर लेकर उन्हें भून ले, मतलब अच्छी तरह, और उन्हें खा ले। इससे बहुत अच्छा इफेक्ट अच्छा पड़ता जी। है। और फिर हल्दी के गिरारे भी कर लें तो जिससे कफ जो हल्दी। जमा होगा या इन्फेक्शन हो गया होगा उसको ठीक करने में मदद करता है। ये करो। अगर ज़्यादा ही तकलीफ है तो फिर हमारे आयुर्वेदिक डॉक्टरों से कोर्स कराते हैं, वो कर लो। अच्छा जी। ठीक है जी। अच्छा जी। ठीक है। जी। बसंत जी, कफ की शिकायत बच्चों में भी होती है और हाँ जी। जब एज ज्यादा हो जाती है तब भी इस तरह की शिकायत बढ़ नहीं, जाती है। कफ क्या होता है, निकल नहीं पाता। कई बार क्या होता है, छाती में जमा रहता है, तो इसलिए हम कहते हैं गोमुख आसन इसमें बहुत अच्छा लाभ देता है। अगर वो करेगा तो आदमी धीरे धीरे कफ बढ़ने की जो प्रक्रिया है वो रुक जाएगी। दूसरा काम क्या करना होता है, अदरक के पानी की भाप। अदरक क्या करती है, जितने भी बैक्टीरिया होते हैं धीरे धीरे खत्म करने में मदद करती है। तो जो कफ जो जम जाता है, कई बार क्या होता है, जैसे खांसी आएगी, अब आदमी कभी छोंक नहीं लगाता तो एकदम नए आदमी को खांसी आ जाएगी। यानी कोई भी गंदी चीज़ जैसे ही फेफड़ों में गई, खांसी उसके द्वारा बाहर निकालने की कोशिश करता है। और जब अब रोज़ ही करते रहोगे तो खांसी आएगी नहीं। तो ये फिर क्या होता है, धीरे धीरे जो कफ है वो जम जाता है। अरे इतना ज़बरदस्त जम जाता है, जो इनहेलर लेते हैं, पफ लेते हैं, तो क्या होता है, वो स्ट्राइड होती है, वो एकदम उसको दबा देती है, फिर वही स्थिति हो जाती है। तो मैं तो कहता हूँ जिनको दमे की बीमारी है, अस्थमे की बीमारी है, अगर आप पफ ले रहे हो, कोई भी इनहेलर ले रहे हो, तो रुक जाएं, एक बार सलाह ले लें। आप भगवान ने चाहा तो ये आपकी छूट ही जाए। बिल्कुल दर्शकों, जब आप किसी से सलाह लेते हैं तो आपकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनका सही इलाज, सही उपचार निकल कर सामने आता है और उसको करने से आप एक स्वस्थ जीवन यापन कर सकते हैं। तो आप संस्थान से जुड़ सकते हैं। दोस्तों, वैदिक उपचार का मकसद है आपकी बीमारियों को जड़ से खत्म किया जाए। इसके लिए आप योग, प्राकृतिक चिकित्सा और आयुर्वेद का कैसे सहारा ले और कैसे ये वीडियो आपके पास पहले पहुंचे, तो नीचे दिए सब्सक्राइब करें और लाइक करें।